इसे AK47 मत समझना, मैंने अभी AK47 की तरह चला के दिखाया है, लेकिन ये है बैटरी वाला ग्राइंडर। इसमें 21 वोल्ट की बैटरी मिलती है आपको 3 एम्पियर, 21 वोल्ट 3 एम्पियर। पावर इतनी हाई है कि इससे ताला काटो चाहे कुछ भी काटो, लोहा लकड़ी दीवार कुछ भी काट सकते हो आप। और इसमें बैटरी 21 वोल्ट की बताई थी मैंने आपको, और मोटर है ब्रासलेट मोटर, जिससे कार्बन डालने की आपको कोई जरूरत नहीं है, इसी के अंदर कार्बन रहते हैं। और ये ऐसे डिसअटैचेबल है, अटैच बाद में कर सकते हो इसे। और यहाँ इसका सॉकेट है, इससे चार्ज भी हो सकती है। और इसके चार्जर में भी बहुत सारी खूबियाँ हैं, जैसे कि इसके चार्जर जैसे ही फुल हो जाएगी बैटरी तो ऑटो कट हो जाता है।